हेलो बच्चों, स्वागत है आपका विद्या किड्स क्लास सेंटर में। देखो बच्चों, ये है बुलडोजर। ये अपने आगे लगे बड़े ब्लेड से मिट्टी और पत्थर को हटाता है। ये बहुत ताकतवर मशीन होती है और रास्ता साफ करने में मदद करती है। इसे देखकर लगता है जैसे ये मिट्टी को धक्का देकर आगे बढ़ रहा हो। देखो बच्चों, ये है एक्सकवेटर। ये अपने लंबे हाथ और बड़ी बाल्टी से जमीन में गहरे गड्ढे खोदता है। ये मिट्टी, रेत और मलबा उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रख देता है। बड़ी बड़ी बिल्डिंग बनाने में ये सबसे ज्यादा काम आता है। देखो बच्चों, ये है क्रेन। ये बहुत ऊंचाई तक भारी सामान उठाती है। ये लोहे की छड़ें, बड़े ब्लॉक और मशीनें ऊपर तक पहुंचाती है। इमारतें बनाने में ये बहुत जरूरी होती है। देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। ये मिट्टी, रेत और पत्थर को ढोकर ले जाता है। इसके पीछे वाला डिब्बा ऊपर उठता है और सारा सामान नीचे गिर जाता है। ये बहुत मजबूत और बड़े पहियों वाला ट्रक होता है। देखो बच्चों, ये है रोड रोलर। ये सड़क को समतल और चिकना बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। ये बहुत भारी होता है और धीरे धीरे आगे बढ़ता है। इसके चलने से जमीन और सड़क दबकर एकदम समतल हो जाती है। देखो बच्चों, ये है सीमेंट मिक्सर ट्रक। इसके पीछे घूमने वाला बड़ा ड्रम होता है। ये चलते चलते सीमेंट को मिलाता रहता है ताकि वो जमने न पाए। जहाँ भी बिल्डिंग बनती है, ये ट्रक वहाँ जरूर दिखता है। देखो बच्चों, ये है लोडर। इसकी बड़ी बाल्टी मिट्टी, रेत और पत्थर को उठाकर ट्रक में भर देती है। ये तेजी से काम करता है और भारी सामान आसानी से उठाता है। निर्माण स्थल पर ये हर जगह काम आता है। देखो बच्चों, ये है ग्रेडर। ये सड़क को एकदम बराबर और सीधा करता है। इसका लंबा ब्लेड जमीन को कट करके समतल बनाता है। सड़क बनाने में ये बहुत महत्वपूर्ण मशीन है। देखो बच्चों, ये है टावर क्रेन। ये बहुत ऊंचा होता है और ऊपर तक भारी सामान उठाता है। ऊंची ऊंची बिल्डिंग बनाने में ये सबसे जरूरी मशीन है। ये ऊपर से पूरा निर्माण कार्य देख भी सकता है। देखो बच्चों, ये है बैकहो लोडर। इसके आगे बाल्टी और पीछे खोदने वाला हाथ लगा होता है। ये एक ही समय में उठाने और खोदने दोनों का काम करता है।